हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों एक एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि दोस्तों हमारा ये एम्पलीफायर है मंदिर वाला, यानी कि मंदिर की कह सकते हो, क्योंकि हमारे दोस्तों ये मंदिर वाले एम्पलीफायर में बोर्ड आते हैं ज़्यादातर। ये आप देख सकते हैं आउटपुट ट्रांसफार्म होता है, जो कि दोस्तों स्पीकर को चलाता है। मैं अभी आपको इसके बारे में जानकारी दे देता हूँ थोड़ी सी, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इसके 4 ohms है, ठीक है, 2 ohms है, 4 ohms है, फिर 70 वोल्ट है, 100 वोल्ट है और कॉमन है। तो इसमें दोस्तों ग्राउंड और E2, ठीक है, जो इसमें से दोस्तों यहाँ से इसे सप्लाई मिलती है। तो अभी मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ, ये 12 वोल्ट से चलता है, ठीक है, 12 वोल्ट का बना रखा है। तो 12 वोल्ट से इसे चलाते हैं। तो दोस्तों आपने जो हमारे वो रहते हैं ना मंदिर वाले एम्पलीफायर, वो तो आपने देखा ही होगा, सीधा बिजली से भी चल जाते हैं। वैसे तो वे बिजली से चलते हैं, पर जो ये बना रखा है हमारे दोस्तों उसके लिए बना रखा होगा, ट्रैक्टर के एम्पलीफायर के लिए। तो यहाँ पर इसे कैमरे को पकड़ो और मैं भी आपको इसे चला के दिखा देता हूँ। तो मैंने माइनस वाला तो पॉइंट लगा रखा है और इसका स्पीकर भी लगा रखा है। स्पीकर भी आप देख लीजिए, मैंने कॉमन और 4 ohms में लगा रखा है, ठीक है। स्पीकर 8 ohms में भी लगा सकते हैं चेक करने के लिए, तो मैंने 4 ohms में लगा रखा है। अभी मैं आपको इसे चला के दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर लाइट आ चुकी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसे कनेक्ट करके दिखाऊंगा इसमें आवाज़ कैसे आ रही है। आवाज़ जो है इसमें फटी फटी आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होता है अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे से समझ में आने वाली है, क्योंकि अलग अलग फॉल्ट आते हैं सब एम्पलीफायर में। ये नहीं कि एक ही फॉल्ट आता है, सब में अलग अलग आते हैं और हम सारों की वीडियो अलग बनाते हैं। यानी कि एस के भाई जो वे अलग बनाते हैं और जो मेरी ये वीडियो है वे मैं भी अलग बनाता हूँ। तो मैं अभी इसे भी चेक करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। पहले मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, ये रहा फ़ोन मेरे पास और ये हमारा कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो मैं इसमें आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ जो हमारा नॉन कॉपीराइट होता है। ठीक है, आवाज़ आपने सुनी होगी, अभी मैं एक बार और सुना देता हूँ आपको। तो ये दोस्तों इसमें जो आवाज़ है ना वो बिल्कुल क्लियर नहीं आ पा रही है। वो किस वजह से नहीं आ पा रही है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको ऑडियो बोर्ड दिखा देता हूँ, ठीक है। थोड़ा पास में लाइए, मैं इसे हटा लेता हूँ यहाँ से, इसके जो वायर है बैटरी वाले। तो इसका ये जो ऑडियो बोर्ड होता है इसमें दोस्तों ट्रांजिस्टर लगे होते हैं यहाँ पर, ठीक है। 2 ये रहे और 2 ये रहे, क्योंकि 2 चैनल का होता है, यानी कि एक 4 ohms में एक 8 ohms में, 2 चैनल का कह सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये चारों ये जो ट्रांजिस्टर होते हैं इन्हें चेक करना होता है। अगर दोस्तों ये जो बेस कलेक्टर एमीटर होता है, बेस से कलेक्टर टू एमीटर दोस्तों 500 या 550 आपकी ओम्स में आ रही है, यानी कि डायोड मोड पे। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ मल्टीमीटर से चेक करके, ओम्स में दिखाता है वैसे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इन्हें बदलना पड़ता है। तो अभी मैं यहाँ पर चेक करके दिखाता हूँ। पहले हमें देखना होगा NPN है या PNP है। तो सबसे पहले अपने जो ये मल्टीमीटर है हम इसे डायोड मोड पे लगा लेते हैं, क्योंकि अच्छे से उस पर चेक हो पाता है। तो मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ इसे, ठीक है। ये रहा बेस इसका, यानी कि बीच वाला है, इससे हमारी रीडिंग आ रही है, यानी कि 723। थोड़ा पास से दिखाओ, ठीक है। ये बेस है। अभी मैं इसे पलट के देखता हूँ, ये रहा बेस यही है, यानी कि ये जो पॉजिटिव है ये बेस है और कलेक्टर टू एमीटर हमारे दोस्तों ये रीडिंग आ रही है, यानी कि 716, ठीक है, 716 आ रही है। तो ऐसे दोस्तों दूसरे को चेक करना होता है, दूसरे को भी चेक कर लेते हैं। अगर ये सारे सही होते हैं तो हमें फिर इसके बोर्ड में देखना होता है कि कोई प्रिंट तो नहीं हट रहा है। ये वाला भी ठीक है। तो ऐसे ही हम अगले वाला चेक करेंगे, ठीक है। ये भी है अगले वाला, थोड़ा पास से दिखाओ, ठीक है। ये भी दिखा देता हूँ, ये भी सही है, ठीक है। ये बोर्ड यानी कि ये वाला ट्रांजिस्टर भी ठीक है, इसे भी चेक करते हैं। 721, तो ये रहा 716, यानी कि हमारे जो चारों ट्रांजिस्टर ठीक है, हमारे ऑडियो बोर्ड में कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं आपको ये दिखा देता हूँ यहाँ पर थोड़ा पास से, ठीक है। जो सप्लाई सेक्शन वाला जो बोर्ड होता है ना उसमें एक हमारे दोस्तों रेजिस्टेंस लगी होती है। रेजिस्टेंस भी कह सकते हो, प्रीसेट भी कह सकते हो। प्रीसेट होता है ये, ठीक है। इस पर लिखा हुआ है 1K। थोड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर 1K लिख रहा है, ठीक है। ये रहा, दिख गया होगा 1K, ठीक है। ये जो हम अगर डायरेक्ट करते हैं तो हमारे दोस्तों आवाज़ ठीक आती है। तो यानी कि ये जो हमारी रेजिस्टेंस है, यानी कि प्रीसेट जो है 1K का, ये हमारा ख़राब हो चुका है, यानी कि P से प्रेजेंट है तो प्रीसेट है, ठीक है। तो 1K का हमें प्रीसेट लेना है और इसे बदल के देखना है। अभी मैं आपको
चालू कंडीशन पे पहले आवाज़ सुना देता हूँ फिर से, ठीक है, जैसे थी, और फिर ठीक करके सुनाऊंगा। ठीक है, मैंने ये लगा दिया। तो देखते हैं यहाँ पर लाइट आई है नहीं आई है। ठीक है, लाइट आ चुकी है। तो अब हमें इसे कनेक्ट करना है, फिर दोबारा से कनेक्ट तो हो चुका होगा क्योंकि ठीक है, मंदी पे आवाज़ फट रही है, थोड़ा तेज करते हैं तो उस पर आवाज़ नहीं फटती है। ठीक है, देखो, ठीक है। अब मैं इसे ही आपको एक बार चेक करा देता हूँ दोबारा से। इसे डायरेक्ट करते हैं थोड़ा पास से। इसे जैसे हटाते हैं तो आवाज़ फटने लगती है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे प्रॉब्लम किस में है, ये हमारे इसके प्रीसेट में प्रॉब्लम है। तो हमें क्या करना होगा, 1K का प्रीसेट लेना होगा और इसे पूरा खोल के यहाँ पर चेक करेंगे कि यहाँ पर दोस्तों दूसरा डाल के कि ठीक होता है या नहीं होता है। वैसे तो ठीक है क्योंकि अभी मैंने डायरेक्ट किया तो हमारा बिल्कुल अच्छे से चल चुका है। तो अब मैं यहाँ पर पहले इसे प्लेट को खोलता हूँ, फिर आपको फाइनल दिखाता हूँ इसे लगाने का तरीका। तो दोस्तों ये मेरे पास ये वाला प्रीसेट तो नहीं है, पर मेरे पास ये वाला ओरिजिनल प्रीसेट है जो कि दोस्तों आपने टीवी में भी देखा होगा और कई सारे आपने रेडियो एफएम में भी देखे होंगे ये। ठीक है, ये 102 वाला प्रीसेट है। ये पहले ज़माने के होते थे थोड़ा सा, अब जो है ये न्यू मॉडल में ये वाले आ चुके हैं। तो ये भी सेम है, जो 2 लैग है वो दोस्तों ये वाली है, और जो इसकी है ये सपोर्ट वो होती है। ठीक है, सपोर्ट वाली होती है, इससे कोई लेना देना नहीं होता, बस सिर्फ ये 2 काम करती है। तो यहाँ पर दोस्तों 102 है, तो 2 का मतलब दोस्तों 0 बढ़ा दो तो 1K हो जाएगा। ठीक है, यानी कि 1000। तो यहाँ पर दोस्तों इसे बोर्ड को खोलते हैं और अभी मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ इसके बोर्ड का नीचे से। ठीक है, यहाँ पर बोर्ड खुल चुका है। और प्रीसेट को चाहे तो आप दोस्तों इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, डायरेक्ट भी चला सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई सी भी आपके पास प्रीसेट। ठीक है, तो फिलहाल इसे निकालने की कोशिश करते हैं यहाँ से। तो दोस्तों इसे बदलते हैं, थोड़ा आयरन में भी थोड़ा टाइम लगा गर्म होने में, तो यहाँ से इसे कोशिश करते हैं निकालने की। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये निकल चुका है, यानी कि सफा हो चुकी है प्रिंट। तो अभी इसे यहाँ से निकालते हैं फ़िलहाल। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये निकल चुका है आसानी से। तो अब हम इसमें ये वाला डालते हैं। तो ये प्रिंट सपोर्ट वाला था, तो सपोर्ट वाला यहाँ पे लगा देते हैं इसे। ठीक है, छोटे की भी जगह दे रखी है, आप देख लो, ये छोटे की भी जगह दे रखी है इसमें। ठीक है, प्रिंट में। तो मैं अभी पीसीबी में तो इसे लगा के दिखा देता हूँ आपको फाइनल। ठीक है, सोल्डरिंग करते हैं और फाइनल इसे पैक कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सोल्डरिंग अच्छे से करनी है, सपोर्ट वाले में भी कर सकते हैं अगर आपको करनी है तो। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल अच्छे से लग चुकी है प्रीसेट। तो अब इसे चला के चेक करेंगे, टेस्टिंग लेंगे कि क्या अब प्रॉब्लम आती है या नहीं आती है। ठीक है, तो पहले यहाँ पर इसे लगा देते हैं पूरी प्लेट को। तो यहाँ पर अच्छे से लग चुकी है। अब इसे दोबारा से चालू करते हैं प्लस और माइनस का। ठीक है, तो यहाँ पर प्लस और माइनस चेक करते हैं दोबारा से। ठीक है, यहाँ पर देख लो लाइट आ चुकी है। अब इसे एक बार चालू करते हैं दोबारा। तो मैं इनसे सॉन्ग चलाता हूँ, कनेक्ट नहीं हुआ है, तो अब कनेक्ट हो चुका है, अभी भी नहीं हुआ है, हिल रहा है वायर। ठीक है, यहाँ पर हो चुका है कनेक्ट। देख लो मंदी आवाज़ है, अभी भी आवाज़ बिल्कुल फिट सही आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो एम्पलीफायर है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से ठीक हो चुका है, यानी कि हमने एक यहाँ पर प्रीसेट डाला और बिल्कुल अच्छे से ठीक हो चुका है। अगर दोस्तों ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।